LG माइक्रोवेव ओवन मॉडल MC2149BB। हमने ऑन किया, माइक्रो का काम नहीं करता है, ग्रिल काम करता है, माइक्रो ये भी काम करता है, टाइमिंग काम करता है। एक ही काम करेगा, एक ही बार बंद करो चालू करो। माइक्रो काम करता है, टाइमिंग काम नहीं करता है, क्विक स्टार्ट कुछ काम नहीं करता है। प्रॉब्लम की मेमरेंस। अभी हम डायरेक्ट चेक करेंगे हर एक चीज़ों को। हमने इसमें जंपर वायर लगाया, कन्वेक्शन ओके। दूसरे कनेक्टर में हमने जंपर वायर लगाया, ग्रिल, ये है ग्रिल ओके, कन्वेक्शन ओके। अभी हम माइक्रोन चेक करेंगे। हमने अभी पानी रखा है इसमें, अभी हमने कनेक्टर तीसरा कनेक्टर, अभी हम इसको चालू करेंगे। चेक करेंगे अभी। गरम नहीं हो रहा। हमने इसका की मेमरेंस रिपेयरिंग किया, स्विचिंग किया गया है इसका। अभी हम इसको चेक करेंगे। डायरेक्ट स्टार्ट, की मेमोरीज में प्रॉब्लम था, इसलिए चालू नहीं हो रहा था। तो इसका स्विचिंग किया गया है सारे स्विचेस को। अभी टाइमिंग कम हो रहा है, 5 4 3 2 1 0 एंड गरम हो रहा है प्रॉपरली। थैंक यू।